सईदना इब्राहिम सलाम काफी अरसे बाद दिल में प्यार आया मोहब्बत आई और ख्याल आया और अपनी बीवी से इजाजत मांगने लगे कि अगर तुम्हारी इजाजत हो तो क्या मैं अपने बेटे को मिल के आ सकता हूँ तो आपने शर्त यह रखी कि जाना है अपनी सवारी से नीचे नहीं उतरना मिल के वापस आ जाना है तो हजरत सैदना इसमाइल बड़े हो चुके थे शादी भी हो चुकी थी तो आप जब घर गए तो आपका बेटा मौजूद नहीं था उनकी अहलिया मौजूद थी जो उसी कबीला से शादी हुई थी तो आपने उनसे पूछा कि बेटा हालात कैसे हैं कहने लगी हालात बड़े ख़राब हैं हालात तो बहुत ही ख़राब हैं खाने पीने को कुछ नहीं है हम बहुत परेशान हैं कोई चीज़ समझ नहीं आ रही तो वो हज़रत इब्राहीम सलाम आपने फ़रमाया कि जब रात को आपका शौहर घर आए ना तो उसको मेरा सलाम कहना और ये पैगाम देना कि घर की जो चौखाट है ना ये घर के लिए मुनासिब नहीं है लिहाजा इसको तब्दील कर दो कितना बड़ा जुमला और कितना आसान लफ्ज़ों में कह के गए कि उनकी अहलिया ख़ुद बता रही है और ख़ुद पैगाम दे रही है और यहाँ पर भी हमारे लिए सबक है अब देखे ना एक एक अमल में इतना बड़े बड़े सबक हैं लेकिन हमने सिर्फ कुर्बानी को ही पकड़ लिया और कुर्बानी को जिस तरह हमने पकड़ा अल्लाह ताला कबूल ही फरमा ले मगर ना हालत उसकी भी कोई नहीं है तो यहाँ पर जब कोई लड़ाई हो जाए या कोई मामला हो जाए हम क्या कहते हैं सिद्धा ही इसको तलाक दे दो ऐसे नहीं बोलते हम कि तलाक दे दो इसको उस औरत पे क्या गुज़रती होगी उसके अमल उसके साथ हैं लेकिन जब उसको लफ्ज़ तलाक कानों में सुनने को मिलता होगा किसी और की ज़ुबान से उसके दिल पे क्या गुज़रती होगी तो ये भी एक तरीका है ना कि अगर कोई मामला है तो इस तरह से उसको हल किया जाए कि अगले के दिल पे जो है ना चोट भी ना लगे तो हज़रत इसमाइल आसमाम को जब यह पैगाम मिला तो आपने फिर पूछा कि उनसे क्या बात हुई थी तो आपकी बीवी बताने लगी ऐसे ऐसे बात हुई और मैंने ऐसे घर के हालात बताए तो हज़रत इस्माइल इसमाईल आलाम आपने फ़रमाया कि मैं तुझे तलाक देता हूँ वो जो आए थे वो कोई और नहीं थे वो मेरे बाबा थे और वो नबी हैं वो मुझे कह के गए कि ये बीवी जो है ये हमारे घर के लिए बेहतर नहीं है लिहाजा इसको तलाक दे दे तो मैं तुझे तलाक देता हूँ छोड़ दिया फिर और शादी हुई उसी कबीला में कुछ अरसे बाद हज़रत इब्राहीम ने फिर इजाज़त तलब की कि मुझे इजाज़त दो पिछली मरतबा मेरा बेटा नहीं मिला था मैं फिर मिलने की जाना हसरत रखता हूँ फिर भी यही शर्त थी कि सवारी से नीचे नहीं उतरना आप पहुँचे वहाँ पर भी खुदा की करनी ऐसे कि दूसरी मरतबा भी बेटा नहीं मिला अपनी बहू ही मिली तो आपने जब उनको देखा मिले तो बड़ी नेक पारसा साल खातून पूछा कि हालात कैसे चल रहे हैं कहती रब तला का बड़ा ही शुक्र है बड़ा ही शुक्र रब तला का जितना शुक्र करें उतना कम है रब तला ने इतना हमें फरमा रखा है आप देख भी रहे थे कि खाने पीने के मामलात क्या थे लेकिन शुक्र और कहने लगी कि हमारा गुजर बसर चलता है सैदुल के तरीके से मतलब हम गोश्त खाते हैं और पानी पीते गए और हमारा गुजारा बहुत अच्छा चल रहा है तो आपने वो जो आपकी बीवी थी हज़रत इसमाइल सलाम की हज़रत इब्राहीम सलाम को अर्ज़ करने लगी कि आपके बालों में ना मट्टी सी लगी हुई है आप सफ़र करके आए हैं अगर आप सवारी से नीचे उतर आते तो मैं आपका सर धो दूँ वो कहने लगे मुझे इजाज़त नहीं है कि मैं सवारी से नीचे उतरूँ तो मकाम इब्राहिम जिसको आज मक्का के पास एक पत्थर जिसको जीारत के लिए रखा गया ये वो पत्थर है जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलीगी सलात सलाम ने अपना पैर रखा था और आपके बेटे की बीवी ने आपका सर धोया था और कंगी की थी ये भी शायर ला ये भी मकाम इब्राहिम जिसको आज लोग जाकर ज्यारतें करते हैं चूमते हैं तो आप जाते हुए कहने लगे कि मेरा बेटा आए तो उसको सलाम कहना और कहना कि ये चौखाट जो है ये घर के लिए बहुत अच्छी है इसका ख्याल करना इसकी हिफाजत करना हज़रत तो इसमा सलाम वापस आने लगे तो नबूवत की खुशबू जो थी वो गलियों से आ रही थी आपको पता चल गया कि मेरे बाबा जान फिर तशरीफ़ लाए घर जा के पूछा कि आज कोई बंदा आया था आज कोई बुज़ुर्ग कोई बंदा घर में आया कहने लगे हाँ एक नेक और साले बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए थे खूबसूरती का आलम मैं बता नहीं सकती तो उन्होंने आपको सलाम भेजा गया और बदले में ये कह के गए हैं कि जब आपका शोहर घर आए तो उसको कहना कि तेरे घर की चौखाट बहुत अच्छी है इसका ख्याल करना इसकी हिफाज़त करना तो हज़रत इसमाइल आ सलाम आप आपको जब ये पैगाम मिला तो आपने आगे से फ़रमाया कि आ, मेरी शर्क हयात तो वो कोई और नहीं थे वो मेरे बाबा थे वो मेरे अब्बा जान थे और उन्होंने ये जो पैगाम दिया ना वो आपके लिए था आपने जो शुक्र किया आपने जो हमारे घर की इज्जत रखी आपने जो भी बातें की उनको पसंद आई और उन्होंने आगे से फरमाया है ये उनका हुक्म है कि अपनी बीवी का ख्याल रखना इनको छोड़ना नहीं तो ये कितना बड़ी बात है और इसमें एक दर्स ये भी है औरतों के लिए ये भी औरतों को जाके बताना चाहिए कि ये भी सुन्नत इब्राहिमी है ये जो दस दिन हम गुजार रहे हैं ये महीना जो हमारे लिए एक यादगार है मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा त्यौहार है उस पर एक बात ये भी है ना ये भी अपने घर में जा के अपनी बीवी को अपनी बहन को अपनी बेटी को समझानी चाहिए कि बेटा हालात जैसे भी हों अदा करते रहना हालात जैसे भी हों रब तला की रज़ा में राजी रहना ये अल्लाह ताली की बंदी का काम है